कहूंगा नैयर साहब को, हमारे ब्रांच मैनेजर नैयर साहब, कि वो आए वो मैसेज आप तक कन्वे करें। प्लीज कम ऑन द स्टेज। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर अस्सलाम वालेकुम। फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू पे थैंक्स ऑल ऑफ यू फॉर कमिंग इन दिस प्रोग्राम फॉर थर्ड आवर क्वार्टर सेरेमनी 2010। एज यू नो टुडे our managing director of the company Mr. Mahin Yunus, he supposed to be here, he was invited but due to some reasons he could not come, but he has delivered his message for us, so I want to take this opportunity to give you his message. Dear Dilshad and all team members attending the function today, assalamu alaikum. I would like to take this opportunity to congratulate to all of you, Dilshad and your team, for the excellent achievement in first year sales during initial 9 months of the year. I am sorry that I could not be here today to congratulate you and your colleagues in person. The improvement your sales team consistently made over the past few months proves that hard work and unwavering efforts are the real key to success. I am confident that you and your team will continue this kind of accomplishments and close this year with result that will be record breaking for East West Life Insurance Company as well as other of our industry. Since I have your attention, I would like to state that while it is important to achieve first year targets, but it is also important that quality of business be kept in the mind when procuring a policy. I have repeated this several times, you and your team members are be the best underwriters of all aspects. Each of you can be gauge the financial needs and soundness of the proposer. Therefore, it is vital that exact benefits of the policy being procured and premium paying commitment from the proposed be communicated in maximum clarity and to avoid any misunderstanding or future break in relation between the policy holder and the company. This will result in an ever expanding portfolio for each of you in as long as well as prosperous career with East West Life by way of excellent growth opportunities. As your business is growing at the rapid pace, I feel it is important that these few words of advice be communicated to all of you on my behalf. Nevertheless, this is time for celebration and I hope each of you would enjoy this excellent function that has been arranged by your seniors of Hyderabad branch. As stated earlier, I am very much confident in your abilities and I am positive that each of you will achieve highest business figures at the end of year, inshallah. I look forward to meeting all of you in year ending function. I wish each of you best of luck. My prayers are with you. May Almighty Allah give each of you all the successes in the world and ability to achieve your professional targets. Ameen. With best regards for all of you, Mr. Mahin Yunus, Managing Director and Chief Executive of the East West Life Insurance Company. लोग से और बिहेवियर से
और यकीन करें आप इस बात पे कि दिलशाद खास तौर पे मैं इसको एक रोल मॉडल कहता हूँ, ये रोल मॉडल है, मैं एग्जांपल्स देता हूँ इसकी दूसरे हमारे पंजाब के अंदर या दूसरे एरियाज के अंदर जो फील्ड के लोग हैं, ये एक एग्जांपल के तौर पे बनता चला जा रहा है और एग्जांपल है ये। जितने भी वर्ड्स कहे जाए वो फिर कम है, मैं आप लोगों की परफॉर्मेंस के बारे में भी कुछ नहीं कहूँगा क्योंकि बात हो चुकी है, मुझसे ज़्यादा बेहतर लोग जानते हैं आपकी परफॉर्मेंस को, आपसे काम ले रहे हैं, मैं आपकी फिगर्स को देख रहा होता हूँ, माशाल्लाह बहुत अच्छी फिगर्स हैं। एक्सपेक्टेशन जहाँ एक दफ़ा अच्छा काम हो जाता है वहाँ एक्सपेक्टेशन थोड़ी सी बढ़ जाती हैं, थोड़ी सी हमें भी और भी ज़्यादा उम्मीदें आप लोगों से, और इंशाल्लाह आज के बाद जो मैंने आपको वॉच किया है या देखा है मुझे तो यकीन हो गया है कि आप लोग कुछ भी कर सकते हैं। तो आप लोग टॉप लीडर्स हैं और इंशाल्लाह मेरे ख्याल में रहेंगे टॉप लीडर्स ऑल ओवर द पाकिस्तान इन द हिस्ट्री ऑफ ईस्ट वेस्ट लाइफ इंश्योरेंस कंपनी। ये सब कुछ जो कर रहे हैं मेरी हल्की सी गाइडलाइंस होती थी और गाइडलाइंस ही दी जाती हैं टॉप लेवल्स मैनेजमेंट की तरफ से, लेकिन बात उसकी इम्प्लीमेंटेशन की होती है, कितने अच्छे तरीके से इम्प्लीमेंट किया और कितने अच्छे तरीके से मेरे परसेप्शंस को डिकोड किया दिलशाद साहब ने, उसका मुजाहरा आप देख ही रहे हैं और आप सबकी परफॉर्मेंस उस चीज़ को रिफ्लेक्ट कर रही है, और मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है कि जो कुछ मेरे सिर्फ जहन में था वो मैं यहाँ प्रैक्टिकली देख रहा हूँ। तो एक दफा फिर मैं मुबारकबाद दूंगा और उनके क्लैपिंग का भी बहुत ज़्यादा यहाँ पे। खैर आप लोगों के लिए जितने भी फाइनेंशियल या नॉन फाइनेंशियल वर्ड्स इस्तेमाल किए जाए कम है, फाइनेंशियली जो भी आपके बेनिफिट्स हैं वो तो खैर आपको मिलते ही हैं, कोई इतना बड़ा एहसान नहीं होता आप पे, ना ही हम कर सकते हैं, लेकिन इंशाल्लाह उनकी प्रॉम्प्ट पेमेंट और एग्जैक्ट पेमेंट वो इंशाल्लाह पॉसिबल करने की कोशिश करते हैं ताकि कोई हर्डल्स बीच में ना आए, ताकि कोई रुकावट बीच में ना आए, स्मूथ वर्किंग रहे। मैं मार्केटिंग का आदमी तो नहीं हूं, जैसे कि आप देख ही रहे हैं डिजिग्नेशन चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर या डायरेक्टर फाइनेंस की उसमें हूं, लेकिन मैनेजमेंट की तरफ से एक एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी मुझे देखी दी गई कि आप मार्केटिंग के स्टाफ को भी सुपरवाइज करें, तो मैं सुपरवाइज कर रहा हूं। यहां कुछ अनाउंसमेंट्स मैं जरूर करना चाहूँगा जो कि आप लोगों के एफर्ट्स के अगेंस्ट में कुछ भी नहीं है, लेकिन बहरहाल एक इनिशिएटिव इसको ले लीजिए या इनिशियल मोटिवेशन इसके स्टेप समझ लीजिए। एक तो ये कि जो हमारा बैक ऑफिस स्टाफ है जिसमें ब्रांच सेक्रेटरीज हैं और जो दूसरे लोग हैं उनके लिए मैं कुछ बोनसेस का अनाउंस कर रहा हूँ, उनको बोनसेस दिए जाएंगे कैश अवार्ड की सूरत में, उसके लिए मैंने रिचार्ज आपको दे दिए। दूसरा मैंने रिचार्ज से जिस तरीके से जो कमिटमेंट्स ने उससे बढ़ के किया है प्रमोशन भी जारी बात है वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी और जल्दी होनी चाहिए। पहले मेरा दिन यही था कि मैं ईयर एंड के ऊपर करूंगा, लेकिन अब फोर्थ क्वार्टर की परफॉर्मेंस को मजीद बेहतर करने के लिए, बहुत अच्छा करने के लिए, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी उसके लिए मैं कुछ लोगों की प्रमोशन भी कर रहा हूँ, ठीक है, मैं अनाउंसमेंट कर रहा हूँ उनकी प्रमोशन का, दिलशाद साहब आ रहे हैं उस बारे में आपको ज्यादा अच्छे तरीके से ब्रीफ कर देंगे कि किन किन लोगों को किस पोस्ट पे किस पोर्ट पे लाया जा रहा है। सही बात है, एमडी साहब और अदर डायरेक्टर्स भी होंगे कंपनी के, तो वहां मैं आपको भी वेलकम करूंगा और अभी से इनवाइट कर देता हूं कि आप वहां पे इनवाइटेड हैं, वहां पे आफ्टर ईयर एंड क्लोजिंग कर लीजिए, उसके बाद इंशाल्लाह कराची के अंदर आपके अदालत के अंदर बहुत अच्छे एक फंक्शन रखा जाएगा। एक चीज और पर्सनली मेरी तरफ से एक इन्विटेशन है, पर्सनली इन्विटेशन ऑफिस को छोड़ दीजिए क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा पर्सनली प्रोफेशनली तो खैर मैं इंस्पायर हुआ ही हूँ, पर्सनली भी बहुत ज़्यादा इंस्पायर हुआ हूँ और पर्सनली मैं आपको इन्वाइट करता हूँ कराची के अंदर, कुछ लोगों को मैंने इनके नाम दिए हैं दिलशाद साहब को, मेरी तरफ से वो एक डिनर करेंगे कराची के एक होटल में, तो एक अच्छी गैदरिंग रहेगी इंशाल्लाह और आप आइएगा वहाँ पे, उसमें आपको वेलकम करते हैं। बाकी रहेगी बात लास्ट क्वार्टर की,
तो मुझे कुछ कहने की जरूरत नहीं है। थर्ड क्वार्टर तक जो परफॉर्मेंस है उससे ही अंदाजा हो रहा है कि लास्ट क्वार्टर जो है वो भी इंशाल्लाह बहुत बेहतर रहेगा। लेकिन एज पर एमडी मैसेज जो कि कन्वे किया गया आपको, उसकी परसेप्शन, उनकी परसेप्शन ये थी कि जो बिजनेस है वो क्वालिटी का होना चाहिए। आपके जो मैंने बिजनेस देखे हैं, जो शीट्स देखी हैं मैंने, वो खैर क्वालिटी की, मुझे अंडरराइटिंग बिजनेस जो होता है और ऐसा लगता है कि उसका जो ड्यू प्रीमियम्स है, रिन्यूअल्स प्रीमियम्स जो है वो भी कलेक्ट हो जाएंगे, और अगर कुछ प्रॉब्लम आएगी तो आप लोगों की एफर्ट्स उसके साथ जरूर शामिल होगी। तो उनके जो परसेप्शन थे, माइंड्स आपके, वो यही थे कि क्वालिटी बिजनेस किया जाए, जो क्लाइंट्स हैं उनको खुदा ना खास्ता कोई धोखा ना दिया जाए, जो भी बेनिफिट्स हैं, जो भी पॉलिसीज के उनके बनते हैं राइट्स, वही उन्हें कन्वे किए जाएं, मिस कमिटमेंट ना की जाए, इस तरह की चीजें। मुझे मालूम है आप लोग नहीं कर सकते, लेकिन बाहर इन बातों का मजीद भी ख्याल रखिएगा, इससे सारों का इमेज खराब होता है, कंपनी का भी और आप लोगों के लिए भी प्रॉब्लम होती है। तो परसिस्टेंसी, फर्स्ट ईयर तो बहुत अच्छा कर रहे हैं, परसिस्टेंसी इन रिगार्ड ऑफ द सेकंड ईयर एंड थर्ड ईयर बहुत ज्यादा जरूरी होती है कंपनी के परफॉर्मेंस के लिए, और आप लोगों के लिए भी ज्यादा परसिस्टेंसी का ख्याल जरूर रखिएगा लास्ट क्वार्टर के अंदर भी। अभी तक आपकी परसिस्टेंसी बहुत अच्छी है, लेकिन लास्ट क्वार्टर के अंदर भी मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि आप लोगों की परसिस्टेंसी बहुत ज्यादा अच्छी हो। एक और चीज जो मैं कहूंगा, दिलशाद साहब की जो सक्सेस है, मुझे नहीं पता कि आप लोगों की क्या रेटिंग है, लेकिन मेरे ब्रेन में सिर्फ एक ही बात है, मैंने तो इतनी कोई खास एफर्ट्स इन पे नहीं की, मैं फर्स्ट टाइम आपके पास भी आया हूँ बीच में, ना ही मैं इतने ज्यादा आपसे लिंक पे ना हूं, मैंने सिर्फ इन पे ट्रस्ट किया और सिर्फ इनके डिसीशंस को माना है जो ये कह रहे हैं। एक तो ये लॉजिकल बात मुझे लॉजिकली समझा देते हैं कि सर मैं ये कह रहा हूँ तो उसके पीछे लॉजिक ये है, ये उसके फाइनेंशियल इंपैक्ट्स हैं, ये उसके पॉसिबल डीमेरिट्स हैं, ये मेरिट्स हैं। उसके बाद मैंने इनको कॉन्फिडेंस करते हुए सिर्फ उस चीज की अप्रूवल दिए, कोई मेरे अपने आइडियाज नहीं थे, कोई कुछ नहीं था। इट मींस ये हुआ कि हमने जो कुछ पाया है वो कॉन्फिडेंस से पाया, और यही बात मैं आज देख रहा हूं कि आप सब लोगों का कॉन्फिडेंस किस पे है, दिलशाद पे। हमारा कॉन्फिडेंस किस पे है, आप सब पे भी है और दिलशाद पे भी है। और देखें कॉन्फिडेंस की पावर देखें कि उसने कहां से कहां पहुंचा दिया एक साल के अंदर ही। मैं कह रहा हूं ना कि मैं और मेरी कोई भी मैनेजमेंट मेंबर इतना एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे जितना आप लोगों ने कर दिखाया, तो अब और आगे भी यही हम सोच रहे हैं इससे ज्यादा। तो सिर्फ क्या है, आपको ओपन हैंड्स दिए गए, हमारे जो नए अभी लोग हमें जिन्होंने ज्वाइन किया है, सुनील साहब और सादिक साहब, मैं उनको भी एग्जांपल, मैंने उनसे जब इंटरव्यू किया था, फर्स्ट मीटिंग की थी, उस पर भी मैंने यही कही था कि भाई आप के पास जो भी आइडियाज हैं, जो भी वो हैं, वो मुझे दें, इम्प्लीमेंट करवाना, अगर वो लॉजिकल है, अगर वो फ्रूटफुल है, अगर वो बेनिफिशियल है, तो मैं उसको इम्प्लीमेंट करवाऊंगा। और एक चीज और अपने जहन में थोड़ी सी रखिएगा, ब्रॉड सेंस, ब्रॉड सोच रखें थोड़ा सा। सैलरी कमीशन ये छोटी चीजें हैं, आप बिजनेस कर रहे हैं समझे, कंपनी आपके लिए जॉब नहीं है, कंपनी आपको बिजनेस करने की अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कर रही है। करें आप बिजनेस, अनलिमिटेड कोशिश करें, अनलिमिटेड बेनिफिट्स मिलेंगे, एक कमीशन मिल जाना, सैलरी मिल जाना, छोटे लगते हैं आप लोगों के लिए। आप लोग तो पूरा बिजनेस करें, अनलिमिटेड कमाइए, कमा कंपनी के लिए भी काम करें, अपने लिए भी कमा के दें, आप लोग भी माशाल्लाह फाइनेंशियली और स्ट्रांग हो, कंपनी को भी मजीद स्ट्रांग करें। यही मेरा मैसेज था, यही मैंने समझाना था आपको। और लास्टली ये एक दफा फिर यही कहूंगा कि अपनी इस एफर्ट्स को कॉन्सिस्टेंसी जैसे आप लोगों ने रखी है, बिल्कुल उसी तरीके से, कॉन्स्टेंट तरीके से, कंसिस्टेंसी से आपने मजीद एफर्ट्स करनी है। मैं पर्सनली आपके साथ हूँ, दिलशाद हर वक्त मुझे कॉल कर सकते हैं, इवन रात में भी वो मैं घर पे भी होता हूँ, कॉल करते हैं, मैं उन्हें रिस्पॉन्स करता हूँ, और ये डिजर्व करते हैं इस बात के लिए, और आप लोग भी डिजर्व करते हैं कि आप लोगों के साथ इंटरेक्शन, इस तरीके का इंटरेक्शन के सिर्फ ऑफिस के अंदर नहीं कि 5 बजे के बाद मैंने अपना मोबाइल बंद कर देना है, 5 बजे के बाद भी आप आए, आप बात करें, आपकी कोई सजेशन है, मैं एक छोटी सी रिक्वेस्ट ये करूंगा कि जहां इतने अच्छा ऑफिस बनाया है, और छोटी सी चीज मुझे नजर आएगी, कोई सजेशन बॉक्स नहीं लगा हुआ था, तो सजेशन बॉक्स एक अपने ऑफिस के अंदर इंस्टॉल करवा लीजिए। हर आदमी सजेस्ट कर सकता है, हर आदमी, इवन एक स्मॉल पियोन जो है वो भी सजेस्ट करेगा, हम उसकी सजेशन को भी कंसिडर करेंगे। सही मतलब थ्रू दिलशाद साहब से सुपरविजन के अंदर ही ये सब कुछ हो सकेगा। मैं आपसे इंटरेक्शन में हूं लेकिन थ्रू दिलशाद साहब, क्योंकि एक हायरार्की और एक जो चेन होती है जिसको स्केलर चेन कहते हैं,
उसको बरकरार रखना जरूरी होता है रिस्पॉन्सिबिलिटीज और अथॉरिटीज के लिहाज से। तो यही मेरे लास्ट वर्ड्स होंगे कि खुदा आपको कामयाब करे और कामयाब करे। मैं आपके साथ हूँ, पूरी मैनेजमेंट आपके साथ है। इंशाल्लाह आप लोग जब प्लेयर एंड के ऊपर हमारे पास आएंगे कराची के अंदर, आपको हेड ऑफिस की विजिट करवाएंगे। टॉप मैनेजमेंट जो है, जैसे एमडी साहब हैं और डायरेक्टर्स हैं अंदर, उन सब से आपकी मीटिंग करवाएंगे। कोई अगर क्वेश्चन करना है, कोई सजेशन है, आप बिल्कुल दें उसके अंदर, और मजीद अपने आप को प्रोफेशनली, फाइनेंशियली और एथिकली मजीद स्ट्रॉन्ग करें। बहुत ज्यादा मैं तो जैसे लफ्ज इस्तेमाल कर चुका हूँ कि रोल मॉडल है, लेकिन फिर भी मजीद कोशिश करें और आप लोग ही एक माइलस्टोन की और एक वाइटल साइन की हैसियत इस फेस के अंदर बरकरार रखते हैं। इस फेस की हिस्ट्री के अंदर इसके दिन के फंक्शन अब तक बदनसीबी से नहीं हुए। क्या उसकी कॉजेज है, क्या है, मुझे नहीं जाना चाहता मैं उसके अंदर। भारत आप लोगों ने एक नया ट्रेंड कायम किया, तो यू आर द ट्रेंड क्रिएटर, और इसी यही एग्जाम्पल और इसी तरह की एफर्ट्स मुझे चाहिए। अगर आप कंपनी के पास कोशिश करेंगे, कंपनी स्ट्रॉन्ग होगी तो आप यकीन करेंगे हम सब स्ट्रॉन्ग हैं, लेकिन खुदा का कंपनी को कुछ होता है तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी। तो लास्ट वर्ड्स मेरे ये है कि पर्सनल इंटरेस्ट को ज्यादा तवज्जो ना दिया करें, कलेक्टिव इंटरेस्ट के ऊपर ज्यादा तवज्जो दिया करें। हर आदमी सिर्फ कंपनी के बारे में सोचे कि कंपनी के लिए क्या करें, और अब तक मैंने आप ये चीज देखी है और मुझे श्योरिटी है इस बात पे कि आप लोग आगे भी इसी डायरेक्शन में यूनिटी ऑफ कमांड या यूनिटी ऑफ डायरेक्शन के जो रूल है मैनेजमेंट का, उसके ऊपर ही अमल कर रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे। खुदा आपका आमीन नासिर करे। थैंक यू। हमारे कर्म फरमाओं के अलावा हमारी टीम की शब और मेहनत और काविशों को परामोश नहीं किया जा सकता। कंपनी के तीन बड़े जोन रावलपिंडी, लाहौर और कराची में, कराची जोन ने साल 2010 में सबसे ज्यादा बिजनेस करके फर्स्ट पोजिशन हासिल की, जिसे हैदराबाद रीजन की काविशों का बड़ा हाथ है, जिसे अल्फाजों में बयान नहीं किया जा सकता। इस मौके पर रीजनल इंचार्ज दिलशाद अली शेख ने कहा कि किसी भी मुल्क की तरक्की के लिए लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी नागुजी है, और इस वक्त हमारी कंपनी महफूज सरमायाकारी वाले माहौल और हर दर्जे की लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी के अलावा फिनांस विज्ञान की बहाली में भी अपना किरदार अदा कर रही है। कंपनी ने बच्चों के लिए भी स्कॉलरशिप प्लान तरतीब दिया है, जिसके अवाम की सहूलत के लिए लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी का आसान तरीन तरीका मुतारिफ कराया है। तकरीब में कंपनी के जनरल मैनेजर CFO सुहेल नागर शेख, न्यू बिजनेस डिपार्टमेंट की चीफ मोहतरमा शहनाज परवीन, रीजनल इंचार्ज हैदराबाद दिलशाद अली शेख और दीगर ने साल 2010 में आला कारकर्दगी दिखाने वाले कराची, हैदराबाद और एंडोरेशन के मेमदार में अवार्ड और दीगर कीमती इनामात तकसीम किए। इस मौके पर कंपनी के हैदराबाद में मार्केटिंग मैनेजर शाहिद अहमद के अलावा कंपनी नुमाइंदगान समेत उनकी फैमिली ने भी भरपूर तादाद में शिरकत की। जो नए कॉन्सेप्ट हैं इंश्योरेंस के, हेल्थ इंश्योरेंस और ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस, वो सारे के सारे मौजूद हैं। इसके अलावा हमने ट्रॉमा इंश्योरेंस के ऊपर भी काफी काम किया है, इन्वेस्टमेंट प्लान भी हमारे ऊपर है। तो इंश्योरेंस को एक इन्वेस्टमेंट के साथ भी लिंक किया है कि जहाँ लाइफ की कवरेज दी जाती है वहाँ पे इन्वेस्टमेंट्स भी साथ साथ लोगों को मिले। तो जो भी पैसा लोगों का जमा होता है उसको मुख्तलिफ, क्योंकि इन्वेस्टमेंट कमेटी है हमारी, तो उसको हम मुख्तलिफ एवेन्यूज में एक ही जगह इन्वेस्ट नहीं करते। कुछ गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के अंदर इन्वेस्ट करते हैं ताकि सिक्योरिटी रहे उसके अंदर, लोगों का पैसा सेफ रहे, और दूसरा हम कुछ इक्विटी मार्केट के अंदर, कैपिटल मार्केट के अंदर, स्टॉक मार्केट के अंदर, ताकि कैपिटल एप्रिसिएशन तेजी से उनको मिल सके। हम इसी चीज को मार्केट में इंट्रोड्यूस करा रहे हैं और उसी चीज को फैला रहे हैं कि इस हालात में हर बंदे के लिए अपनी फैमिली को सिक्योर करने के लिए इंश्योर कराना जरूरी है। बाहर में आप देखें कि जो भी मार्केट आपके सामने, एक एग्जाम्पल रहे जापान का, जापान दूसरे दिन जंग के बाद बिल्कुल तबाह हो चुका था, और आज उनकी पोजीशन देखें कि जापान में हर बंदे की तीन इंश्योर पॉलिसी है, यानी साबित है कि उस मुल्क ने तरक्की इसलिए की कि उनके लोग सिक्योर हैं। और उसके बाद हमारे सिंध की सकाफत है अजरक। हम चाहेंगे कि हमारे मैनेजर्स वो प्रेजेंट करें हमारे गेस्ट को जो कि कराची से आए हैं, सिर्फ आपकी मेहनत, आपकी मोहब्बत के एवज। तो प्लीज आदिल शाह साहब ने दी CFO साहब को।
एंड मैडम शहनाज साहिबा, उसके बाद साना हाशमी साहब, रहे सदा सिंधु जी छोली मारुवड़न जी मिठड़ी बोली, रहे सदा सिंधु जी छोली मारुवड़न जी मिठड़ी बोली, गली गली ऐ घर घर गूंजन सिंधु अमर जा नारा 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 के लिए। थोड़ी सी अटेंशन चाहूँगा आपकी। सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम, और लास्ट क्वार्टर में भी जिस तरह से आप लोगों ने इज़्ज़त अफजाई की थी, तकरीबन उससे ज़्यादा या तकरीबन उतनी इस दफ़ा भी हमें मिल रही है। और ख़ुशी की बात यह है कि लास्ट टाइम मैं अकेला आया था, इस दफ़ा माशाल्लाह हमारे ऑफिस के हेड ऑफिस के कुछ लोग और भी आए हैं, जिनको आप लोगों ने बहुत प्यार दिया, बहुत मोहब्बत दी, उसके लिए भी शुक्रिया। आपकी परफॉर्मेंस के बारे में मैं लास्ट टाइम भी वर्ड्स नहीं होते उसके लिए मेरे पास, माशाल्लाह जो परफॉर्म आप लोग करते हैं वो आउट ऑफ बियॉन्ड द लिमिट्स होता है। तो इस दफ़ा भी थोड़ी सी एक्सपेक्टेशंस, माशाल्लाह जब इंसान ऊंचाई पे जाता है, जितनी बुलंदी पे जाता है, तो एक्सपेक्टेशंस उससे बढ़ जाती हैं, क्योंकि एक लाइन खिंच जाती है कि यहाँ तक तो ये कर चुके हैं। तो हमारी उम्मीद भी जहाँ आप लोगों की परफॉर्मेंस को अप्रिशिएट किया जाएगा या किया जा रहा है, 2011 के लिए आपकी परफॉर्मेंस उससे ज़्यादा एक्सपेक्ट भी की जा रही है, और मुझे पूरा कॉन्फिडेंस है कि इससे ज़्यादा ही आप, जितना हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं उससे ज़्यादा ही आप परफॉर्म भी करेंगे इंशाल्लाह। दिलशाद साहब एक रोल मॉडल हैं आपके लिए, और दिलशाद जैसे मैनेजर्स पैदा नहीं होते, बनते हैं, और लक से ही बनते हैं। और हमारी कंपनी की जो एक बहुत बड़ी गुड लक है वो दिलशाद साहब की सूरत में इस वक्त मेरे सामने है। तो दिलशाद, अच्छा उसने एक बात बिल्कुल सही कही थी कि एक पर्सन की ये वो नहीं होती, टीम वर्क होता है, टीम वर्क होता है, उसके बाद नीयत सही होनी चाहिए और डायरेक्शन सही होनी चाहिए। हमेशा मैं स्टूडेंट्स, मतलब पढ़ाता भी हूँ, थोड़े से स्टडी से भी मेरा वो है, मैं हमेशा इस बात पे बहुत तवज्जो देता हूँ कि एक चीज़ तो होती है मेहनत करना, एक चीज़ होती है राइट डायरेक्शन को मालूम करना, क्योंकि सही सिम्त में जब मेहनत की जाती है तब आपको ऑब्जेक्टिव्स मिलते हैं। आप मेहनत तो कर रहे हैं लेकिन अगर आपकी डायरेक्शन सही नहीं है तो खुदा न खास्ता आप फेलियर भी हो सकते हैं। तो मेरे ख्याल में इस वक्त तक जो 2010 की परफॉर्मेंस या इवन 2009 की जो परफॉर्मेंस थी उसके मुताबिक हमारी डायरेक्शन भी सही है और हमारी मेहनत भी सही डायरेक्शन के ऊपर जा रही है। तो आगे के भी कुछ प्लान्स हैं हमारे। मैंने लास्ट टाइम भी कुछ अनाउंसमेंट की थी, उसमें से कुछ तो इम्प्लीमेंट हो गई थी, कुछ एग्जीक्यूट नहीं हो पाई थी किसी वजह से। जैसा कि मैंने लास्ट टाइम मैनेजर्स को अपनी पर्सनल उससे इनवाइट किया था लेकिन वो अब तक पूरा नहीं हुआ, तो वो मेरे ऑफिस में तशरीफ़ लाए थे, मैंने उनसे भी गिला किया था, बहरहाल वो मान गए थे कि हम आएंगे इस दफ़ा, तो एक तो वो ड्यू है। दूसरा मैं कुछ अनाउंसमेंट एक दफ़ा फिर करना चाहूँगा कि कुछ प्रमोशंस हैं, मैंने लास्ट टाइम भी नाम नहीं लिए थे,
अभी भी मैं नाम नहीं ले रहा, जो कुछ दिलशाद साहब रिकमेंड करेंगे जिन लोगों को, उनकी प्रमोशन की अनाउंसमेंट मैं करता हूँ। हमारी कंपनी में बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद हैं, स्ट्रेंथ भी हैं और अपॉर्चुनिटीज़ भी हैं। एक होता है ना सॉट एनालिसिस, उसके अंदर तो वीकनेसेस भी आ जाती हैं, थ्रेड्स भी आ जाते हैं। तो वीकनेसेस और थ्रेड्स को ना देखा करें, कंपनी के हिसाब से देखा जाए तो इस वक्त हमारे पास अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं, पूरी स्पेस ग्राउंड पूरा खाली है। तो कुछ नए कमर्स भी बैठे हैं, मैं उनका नाम अभी खैर लेता हूँ, उनके लिए मैं ख़ास तौर पर ये जिक्र करूँगा कि इस वक्त आप अनलिमिटेड अपॉर्चुनिटी वाली कंपनी के अंदर बैठे हुए हैं। अनलिमिटेड अपॉर्चुनिटी का मतलब ये है कि आप प्रोफेशनली और मतलब इनकम वाइज अगर देखा जाए तो आपके पास बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद हैं। एफ़र्ट्स करें, सही डायरेक्शन पे एफ़र्ट्स करें, नेक नियति से एफ़र्ट्स करें, इंशाल्लाह आप दिलशाद साहब से भी ऊपर जा सकते हैं, इवन दिलशाद साहब तक तो पहुँच ही सकते हैं। सही है, मैं वेलकम करूंगा ये कुछ शेखुपुरा और शिकारपुर के कुछ टीम थे, लोग थे, मैं उनको बाय फेस तो अभी नहीं जानता, जैसे रियाज साहब हैं, रियाज हुसैन साहब कहाँ हैं, नौशेरों के हैं, अच्छा हैं कहाँ, लेकिन कहीं के भी हैं, ओके थैंक यू। जमाल साहब हैं, शफकत साहब और साजिद साहब, इनको वेलकम करते हैं और इंशाल्लाह आप लोगों के साथ एक अच्छी अपनी से वो रहेगी। इतना पीछे क्यों बैठे हैं, आगे आ जाएं, नज़र ही नहीं आ रहा आप मुझे पीछे। और शिकारपुर के भी लोग हैं, इफ्तिखार साहब, सईद साहब और अब्दुल समी साहब, एम आई राइट, अब्दुल समी, अब्दुल समी साहब हैं, इनको भी मेरी तरफ से वेलकम, और मैं अपनी कंपनी में इन्हें वेलकम भी करता हूँ। जी बहुत शुक्रिया। एक बात मैंने लास्ट टाइम भी कही थी, आप लोग एटलीस्ट मुझसे, हर आदमी डायरेक्ट होना चाहता है अगर, तो मैं हर वक्त हाजिर हूँ काम करने के लिए, काम कि उससे अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, पहले तो ये कि किसी वक्त भी आप हेड ऑफिस तशरीफ़ ला सकते हैं, मिल सकते हैं मुझसे आके, किसी अपॉइंटमेंट लेने की ज़रूरत नहीं है, किसी और फॉर्मेलिटीज़ की पूरा करने की ज़रूरत नहीं है, आप काम के लिए मुझे मिल सकते हैं। दिलशाद साहब के थ्रू अगर आप आएंगे, दिलशाद साहब के साथ आएंगे तो मुझे ज़्यादा खुशी होगी, लेकिन वो भी कोई ऐसी रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप उन्हीं के साथ आएंगे, आप ख़ुद भी अगर आना चाहते हैं तो आप आ सकते हैं। तो एक कंपनी का CFO और कंपनी सेक्रेटरी और मे भी हेड ऑफ मार्केटिंग, मैं आपको ये कह रहा हूँ कि आप मुझसे डायरेक्ट भी रह सकते हैं अंडर सुपरविजन ऑफ दिलशाद साहब, लेकिन आप किसी काम को डिले ना करें, या कोई काम रुकना नहीं चाहिए कि CFO साहब से बात नहीं हुई या हेड ऑफ हेड से बात नहीं हुई तो हमारा काम रुक जाए, वो नहीं होना चाहिए। डायरेक्ट मेहनत किए चले जाएं, किसी किस्म के हर्डल्स आ रहे हैं तो मुझे ज़रूर इन्फॉर्म करें दिलशाद साहब के थ्रू। तो मोटिवेशन आपके लिए मैं यहाँ पे आता हूँ, इंशाल्लाह आगे भी आऊँगा। मेरी एक अपनी विश ये थी लास्ट टाइम के कराची के अंदर एक फंक्शन करेंगे, और वो अभी भी है, और इंशाल्लाह हम करेंगे, और इंशाल्लाह बड़े पैमाने पे करेंगे, और आप सब हमारे वहाँ पे मेहमान होंगे, जो नए हमारे साथी हैं मैं उनको भी इन्वाइट करता हूँ, और उनको ताकि धोश मोहम्मद सही है, तो उनको भी मैं इन्वाइट करता हूँ कि वो आएँ कराची, आएँ वहाँ, मिलें हमसे। बस ये सोच के करें, मैंने एक बात पिछली दफ़ा भी कही थी कि इसको जॉब आप लोग ना समझें, ये जो रोल मॉडल आपके सामने इस वक्त दिलशाद और उसके मैनेजर्स हैं, इनके जहन में सिर्फ यही था कि ये जॉब नहीं कर रहे हैं, ये अपना बिजनेस कर रहे हैं, और आप यकीन करें कि इनकी जो एफ़र्ट्स हैं और इनके जो अटैचमेंट है विद द कंपनी, बिल्कुल एक बंदा जो अपना बिज़नेस करता है उसके हिसाब से, जैसे इनका अपना पर्सनल पैसा कंपनी के अंदर इन्वेस्ट हुआ हुआ वो है भी, हर बंदे इनके अपने मैनेजर्स की कई पॉलिसियां हमारी कंपनी के पास हैं, इट मींस कि इन्होंने इन्वेस्ट किया हुआ हमारी कंपनी के अंदर। तो जो नए साथी हैं उनको भी मैं यही कहूँगा कि वो बिल्कुल खुले दिल के साथ, ओपन माइंड के साथ, बग़ैर किसी डर खौफ के बिल्कुल हमारे साथ मेहनत करें, और बाकी जो उनके राइट्स जो हैं वो तो खैर मिल ही जाएंगे, लेकिन आपके लिए आपके रीडेबल या जो मैंशन राइट्स होते हैं उसके अलावा भी बहुत कुछ किया जा सकता है। सही है, ये दिलशाद को अच्छे तरीके से अंदाज़ा है कि मैं उसको काफ़ी हद तक अप्रूवल्स दे देता हूँ बग़ैर किसी और मज़ीद फर्दर अप्रूवल के। तो एक दफ़ा फिर मैं वेलकम करता हूँ आप लोगों को,
और बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पे मौजूद हैं, आप मेहनत करें, बहुत स्पेस मौजूद है, बहुत जल्द प्रमोशन भी करेंगे और अर्निंग वाइज भी जो है वो आप काफ़ी ऊपर जा सकते हैं। एक छोटी सी चीज़ की लैकिंग है मेरे सिस्टम में ना, हमारे सिस्टम में, वो खैर अच्छा होने की जो गुंजाइश होती है वो हर वक्त मौजूद रहती है। मुझे जो कमी थोड़ी सी महसूस होती है वो ट्रेनिंग की है। आप यहाँ पे काम कर रहे हैं तो आप हर तरह से ग्रूम होना चाहिए आपको। पैसे ठीक है मिल रहे हैं आपको, इज्जत ठीक है मिल रही है, नाम शोहरत सब कुछ मिल रहा है, लेकिन थोड़ा सा स्टडी भी करें। मैं आपको आज ऑफ़र करता हूँ, आप में से कोई अगर इंश्योरेंस का कोर्स करना चाहता है करें, कोई मना नहीं है। मार्केटिंग के कोई स्टडी करना चाहता है, आइदर मे बी MBA और समथिंग स्टडी करना चाहता है करें, लेकिन जो मैं बात करने जा रहा हूँ वो है ट्रेनिंग की। नॉलेज अबाउट योर प्रोडक्ट्स, ओरिएंटेशन अबाउट द कंपनीज रूल्स एंड रेगुलेशंस, ओरिएंटेशन अबाउट द इंफॉर्मेशन ऑफ द कंपनी मैनेजमेंट, ये सारी बातें भी आपके जहन में होनी चाहिए, क्योंकि आप जब कंपनी को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं तो ये सब बातें आपको टिप्स पे याद होनी चाहिए। तो मैं एक ट्रेनिंग, मैनेजर्स की ट्रेनिंग का प्रोग्राम बना रहा हूँ और वो हेड ऑफिस के अंदर कंडक्ट की जाएंगी, जिसमें मैं खुद भी होऊंगा और हमारे एक्चुअरीज जो हैं, जो प्रोडक्ट डिज़ाइन करते हैं और जिन्होंने कंपनसेशन वगैरह आपका बनाया है, वो इंशाल्लाह इन्वॉल्व होंगे, ताकि आपको प्रोडक्ट के बारे में जो मज़ीद बेहतर अंडरस्टैंडिंग दी जा सके। तो उसके लिए भी मैं खैर दिलशाद साहब से एक स्केड्यूल डिसाइड कर लेंगे कि किन किन टाइमिंग्स में और किन किन डेट्स के अंदर हमने वो क्लासेस रखनी है, और फिर हर मैनेजर अपने से जो नीचे के सबऑर्डिनेट्स हैं उनको ट्रेनिंग देगा। तो इस तरीके से एक ट्रेनिंग का, एक सीखने का जो अमल है वो इफ़ेक्टिवली जो है वो कम्प्लीट हो पाएगा। तो ट्रेनिंग मैं थोड़ा सा समझता हूँ कि हमारे यहाँ थोड़ी सी मिसिंग है उस चीज़ की, और दिलशाद ने डिस्कस हुआ था तो इससे एग्री भी किया था, तो ट्रेनिंग के ऊपर हम इस दफ़ा तवज्जो देंगे। तो ये बात मैंने करनी थी। बाकी एक दफ़ा फिर मैं आप सबको मुबारकबाद दूंगा इस एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परफॉर्मेंस के ऊपर। आप लोगों ने हमारी कंपनी को एक नया ट्रेंड दिया है, मैं तो ये कहूँगा कि माइलस्टोन्स हैं आप, रोल मॉडल कह लें, माइलस्टोन्स कह लें, वो हैं। इवन दिलशाद किया था और दिलशाद के जो मैनेजर्स हैं उन्होंने एक स्टैंडर्ड्स बनाए हैं कि कामयाब इंसान क्या होता है। आप कामयाब इंसान को देखना चाहते हैं तो इनको आप मेजर कर लें, ये स्टैंडर्ड्स हैं कामयाबी के और मेहनत के। तो मैं हर दफ़ा चाहूँगा, मेरे पास एक दिलशाद है, मैं चाहता हूँ मेरे पास हज़ार दिलशाद हों। नए लोग जो आए हैं उसके बारे में मुझे दिलशाद ने इतना ज़्यादा तो नहीं बताया था, लेकिन एक बात वो अच्छी तरीके से याद मतलब देख लें कि यहाँ पे सारा काम है ट्रस्ट का। मैंने दिलशाद पे ट्रस्ट किया है, मैनेजमेंट ने दिलशाद पे ट्रस्ट किया है। देखें वो ब्रांचेस खोलते हैं, वो अपॉइंट करते हैं, हमें उस पर कोई एतराज़ नहीं है, क्योंकि हमें कम्प्लीट ट्रस्ट है उनके ऊपर और कम्प्लीट एतमाद है कि वो जो कुछ कर रहे हैं वो हमारी बेहतरी के लिए ही कर रहे हैं। हाँ, इन्फॉर्म करना ज़रूरी होता है, वो बिल्कुल मुझसे टच में रहते हैं। तो जो नए लोग हैं उनके लिए भी मैं यही कहूँगा कि वो कंप्लीट ट्रस्ट के साथ, मैंने पहले भी लफ्ज़ कहा कि घबराए नहीं, बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आप मेरे सेल नंबर ले सकते हैं, मेरा ईमेल एड्रेस ले सकते हैं, दिलशाद हर वक्त प्रेजेंट है आपके लिए, मैं प्रेजेंट हूँ आपके लिए, आप बिल्कुल खुल के काम करें। आप काम करेंगे सबसे पहले तो आपकी अपनी तरक्की होगी, कंपनी को तो खैर होगी ही होगी, सबसे पहले आपकी अपनी तरक्की होगी। तो ट्रस्ट के साथ काम करें, लेकिन सिंसेरिटी के साथ, सही है, सिंसेरिटी। और मैं ट्रेनिंग पर इसलिए ज़ोर दे रहा हूँ कि खुदा न खास्ता अगर लैक ऑफ ट्रेनिंग की वजह से आपने किसी शख्स को गलत कम्युनिकेट कर दिया या गलत समझा दिया, नियत आपकी नहीं थी लेकिन लैक ऑफ नॉलेज की वजह से अगर गलत सेल हो गई है, तो उसका इमेज आप पे भी पड़ता है और कंपनी पे भी पड़ता है। और सबसे पहले जो मैनेजर होते हैं वो तो आप खुद होते हैं, क्योंकि क्लाइंट्स को हम तो पर्सनली नहीं जानते, क्लाइंट्स को तो आप लोग जानते हैं। तो जितना बेहतर प्रोडक्ट्स को समझेंगे आप, उतनी बेहतर आप सेलिंग कर सकेंगे। तो बहुत ज़रूरी है, जो नए लोग आए हैं उनको भी मैं इनवाइट करता हूँ कि वो भी ट्रेनिंग सेशंस के अंदर आएँ। दिलशाद साहब तो खैर आएंगे ही, उनके जो मैनेजर हैं वो भी आएंगे, ताकि हम किसी को, खुदा न खास्ता अल्लाह ना करे कि कोई गलत प्रोडक्ट ना भेज दें या
गलत उसको अंडरस्टैंडिंग ना चले जाए जिससे वो मजीद एक्सपेक्ट कर ले कि हमें मुझे मिलना कुछ और था ये मिल कुछ और रहा है, तो प्रॉब्लम ना हो उससे। तो बहरहाल दो अनाउंसमेंट मैं कर रहा हूँ इस आपकी एक्स्ट्राऑर्डिनरी परफॉर्मेंस के ऊपर। मैं परफॉर्मेंस को डिस्कस नहीं कर रहा, ना मैंने लास्ट टाइम किया था, नंबर्स आपके सामने हैं, आप ही नहीं तो किए हैं तो आपको मैं क्या बताऊँ। लेकिन बहरहाल मेरे हिसाब से अगर नंबर्स आप, हमारे दो रीजन मेन हैं, एक लाहौर रीजन है, एक कराची सिंध रीजन है। सिंध रीजन जो है वो इस वक्त नंबर वन है। और बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव कॉस्ट के अंदर लाहौर रीजन ने भी बिज़नेस किया है। एक चीज़ होती है बिज़नेस करना, वॉल्यूम्स क्रिएट करना, एक चीज़ होती है कि आप प्रॉफिट मार्जिन क्या दे रहे हैं। असल चीज़ तो कंपनी को प्रॉफिट मार्जिन है। तो मैं बड़े फ़खर से ये कह सकता हूँ कि आपके जो ब्रांच, आपका जो रीजन है उसने मोर देन 30% प्रॉफिट कमा के दिया है कंपनी को, मोर देन 30% कर रहे हैं। लाहौर वाले भी काम कर रहे हैं लेकिन अभी वो प्रॉफिट में नहीं है, उनकी काम किया है काफ़ी पुराने भी हो गए हैं। लेकिन बहरहाल प्रॉफिटेबिलिटी देखी जाए तो प्रॉफिटेबिलिटी आप लोगों की बेहतर है। एक दफ़ा फिर 2010 पे आपको बहुत बहुत मुबारक हो। प्रमोशंस मैंने कर दी हैं, कंपनसेशन पैकेज आपके जो कमीशन हैं या जो चीज़ें हैं वो मैं दिलशाद साहब को भेज चुका हूँ, वो अभी हमने डिस्कस करने हैं, फाइनलाइज नहीं हुए लेकिन इंशाल्लाह बेहतर ही होंगे, लास्ट टाइम से बेहतर ही करेंगे कुछ। लेकिन जहाँ मैंने कहा अच्छा परफॉर्म करता है आदमी, वहाँ पे जो एक्सपेक्टेशंस होती हैं वो बढ़ जाती हैं। तो मुझे पर्सनली 2011 में इससे ज़्यादा की एक्सपेक्टेशंस हैं। आपने अगर इस दफ़ा 10 मिलियन किया है तो मैं चाहूँगा कि आप 2011 में 20 मिलियन करें इंशाल्लाह। आपकी रिन्यूअल परसिस्टेंसी, एक एग्ज़ाम है आपका इस दफ़ा, आपके ऊपर एक प्रेशर भी मे भी हो सकता है, आपका टेस्ट है क्योंकि आपने माशाल्लाह अच्छा एक बेस प्रोवाइड कर दिया है। लेकिन अगर इसके रिन्यूअल्स आ जाते हैं, और वो इंशाल्लाह आ जाएंगे, तो फिर और ज़्यादा बेहतर वो हो जाएगा। तो 2011 में फ्रेश बिजनेस 2010 के मुकाबले में कम अज़ कम डबल करना है, और रिन्यूअल परसिस्टेंसी अगर वो 94 थी तो इस दफ़ा क्या होनी चाहिए, 100% होनी चाहिए। सही होगी बात। बस मैं यही कहूँगा और एक दफ़ा फिर आपको इनवाइट करूँगा कराची के अंदर, ख़ास तौर पे जो मैनेजर हैं नैयर साहब वगैरह या दिलशाद वगैरह, ये ज़रूर मेरे पास आएँ। मेरे जो नए साथी हैं वो मुझसे ज़रूर पर्सनली आके अभी मिलें, मैं उनको अपने कार्ड्स भी दे देता हूँ, वो ज़रूर आके मुझसे मिलें और कराची भी तशरीफ़ लेके आएँ। बाकी मेरे लायक अगर कोई खिदमत है तो मेरा ईमेल एड्रेस, मेरा सेल नंबर वो दिलशाद साहब को पता है, आप उनसे ले सकते हैं। खुदा आपको सही डायरेक्शन में और ज़्यादा मेहनत करने में आपको तौफीक दे, और अल्लाह आपको और तरक्की दे हर पहलू से। बहुत शुक्रिया। एक आज चीज़ मैं भूल गया था, जहन में नहीं रही थी मेरे, एक तो ये कि 2011 में जहाँ मैंने परफॉर्मेंस की बात की, ऊपर कर दो इसको, तो वहाँ पे एक चीज़ और थी जो ट्रेनिंग भी इंशाल्लाह सेशन करेंगे, इसके अलावा ब्रांचेस को रीशेप करेंगे। मैंने दिलशाद साहब से कहा है कि ब्रांचेस की एक तो नई लोकेशंस हम लेंगे, बड़ी लोकेशंस और रोड साइड्स की लोकेशन, और उसको रीशेप करेंगे नई कलर स्कीम्स के साथ, ठीक है। दूसरा एक चीज़ जो थी, दिलशाद साहब ने लास्ट टाइम माशाल्लाह बहुत सारे कॉन्टेस्ट के अंदर क्वालिफाई किया था, उसमें बाहर के भी थे, इंटरनेशनल भी थे और नेशनल भी थे। तो इंटरनेशनली तो उन्होंने पे मैंने उसको कर दिया था उनको, लेकिन मलका कोसार कॉन्टेस्ट था एक, जिसके मुताबिक उनका भूरबंद के अंदर, भूरबंद में उनकी कुछ थी, वहाँ पे 4 या 5 दिन का स्ट्रे था। तो माशाल्लाह एक तो वो उसके लिए क्वालिफाई कर रहे हैं, उसके लिए क्लैपिंग कर दीजिए। और अगर वो 4 दिन का स्टे था तो मैं उन्हें तकरीबन 10 दिन के लिए भूरबंद के अंदर स्टे की दावत देता हूँ, और वो इंशाल्लाह जाएं इसके लिए। बहुत बहुत हाँ, एक चीज़ और, अभी मैं बैठा था तो दिलचस्प से डिस्कशन भी हुआ था और मेरे जहन में एक चीज़ आई थी। 2 एनुअल अवार्ड्स हैं आपके लिए, ट्रैवलिंग के ही हैं। आप लोगों की जो मेहनत है, खैर उसके सामने तो कुछ नहीं है, लेकिन चलें एक छोटी सी कोशिश है हमारी आपकी मोटिवेशन के लिए। आपको 2 ट्रैवलिंग अवार्ड्स दिए जाएंगे,
एक तो एबीएम से लेकर आरएम लेवल का होगा, ठीक है, और एक ब्लो एबीएम और फिर उसके बाद स्टाफ तक उसमें शामिल होगा, ब्रांच सेक्रेटरीज भी शामिल होंगे उसमें, और वो परफॉर्मेंस से लिंक नहीं होगा। आपकी परफॉर्मेंस कुछ भी हो, आप साल के आखिर में आप में से आपकी पूरी जो टीम है उसमें से दो बंदे इंटरनेशनली या नेशनली, वो बाद में डिसाइड कर लेंगे, आप बाहर ट्रैवल कर सकते हैं। अगर आप मरीज जाना चाहते, मैं साबित ये करना चाह रहा हूँ कि इक्वलिटी है, आप सब बराबर हैं, ठीक है ना। तो सारे लोगों के लिए मैं कह रहा हूँ कि वो सब उसके अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं। आप अगर मरी या ऊपर के एरियाज में जाना चाहते हैं वहाँ बता दीजिएगा, वहाँ का अरेंजमेंट कर देंगे, या आप माशाल्लाह उम्रे पे अगर आपकी वो है तो वो भी कोई इतनी प्रॉब्लम नहीं, हो जा सकते हैं। तो 2011 के लास्ट में इंशाल्लाह दो अनाउंसमेंट, दो कुरंदाजी कर लेंगे, या जो भी क्राइटेरिया होगा, जो आपके रिकमेंडेशन होंगी दिलशाद की है जिसकी भी, या कुरंदाजी कर लेंगे, आप में से कोई भी दो खुश नसीब जो हैं वो जा सकते हैं इसके लिए। मैं ये भूल गया था, मैंने बता देता हूँ आपको। थैंक यू। और उनकी कारकर्दगी और आवाम की पजीराई के सबब आज जो हमें उम्र मिला है उस पर हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं। उन्होंने कहा कि कंपनी की जानिब से लाइफ पॉलिसी के अलावा मुख्तलिफ नौयत के शानदार पैकेजेस रखे गए हैं जिनके पास हर शोबे ज़िंदगी से वापस आप मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। इस मौके पर सखर ब्रांच के इंचार्ज पोस्ट मोहम्मद ने बताया कि महफूज और आला सरमाकारी के लिए इस वेस्ट लाइफ इंश्योरेंस कंपनी ने कलील अरसे में जब अपना मकाम बनाया है वो किसी से यहाँ नहीं है, और कंपनी की मुनफरद और मुफीद पॉलिसीज के बायस लोग इसे अपने अहतमाम की सदस्य नवाज रहे हैं, जिस पर हम उनके मशहूर और ममनून हैं। तकरीब में मीडिया मैनेजर शाहिद अली गुलजानी, ब्रांच मैनेजर आमिर अली शेख, मीनू हसन, शहजाद अली, शराज सुंदर, कामरान अली शेख, मेहताब भट्टी, मोहम्मद अनवर के अलावा कंपनी के नुमाइंदगान की बड़ी तादाद मौजूद थी। तकरीब में रंगारंग म्यूजिकल प्रोग्राम का भी इनेकाद किया गया, जिसमें सिमतमान गुलकार नजब अली समेत दीगर फनकारों ने अपने फन का मुजाहरा किया। आप अपने मुस्तकबिल सिक्योर करने के लिए इंश्योरेंस कराना लाजमी होता है। इससे पहले भी इंटरव्यू में कह चुका हूँ कि दुनिया के वो ममालिकत, आप सबसे बड़ा मिसाल मैं जापान का दूँ कि जापान जब दूसरी आलमी जंग के बाद जीरो पर आ गया था, तो उसको ऊपर जिस वक्त आप पोजिशन देख लें उसकी एवरेज में आपने बताऊँ कि हर बंदे की चार इंश्योर पॉलिसी है। हमारे पास एक पैकेज पर्सनल एक्सीडेंशन प्लान, ये प्लान ठीक है, तो उसमें ये होता है कि 1250 रुपये हम लोग सालाना लेते हैं, और 1250 रुपये में लोगों को ये फ़ायदा होता है कि अगर